कोरोना की माँ की टू धूम की भाई। तो दिस इज़ द साइड व्यू और यहाँ से ऊपर जाके हम लोग वहाँ पे गाड़ी रख के ऊपर वहाँ पे फिर फ़ोटो वोटो खिंचवाए थे। तो चलिए धूप काफ़ी बढ़ गई है, विदाउट फर्दर डिले निकलती है अभी देवझर के लिए। सापुआ आने के लिए यहाँ पे इनिशियल कुछ पैचेस रास्ते से जहाँ आप राइट लेफ्ट टर्न लेते हो यहाँ पे इनिशियल कुछ पैचेस रिपेयरिंग चल रहे हैं, ऐसे मिट्टी विट्टी पड़ी है। तो आप अगर अभी आ रहे हो तो थोड़ा देख के बस 1-2 किलोमीटर, फिर उसके बाद फ्री रोड पे। चलो चलो। तो यहाँ पे थोड़ा नारियल केला ब्रेक हो गया, नारियल केला खा के वेरी फ्रेश। तो लेट्स गो। तो रास्ते के बाद आपको यहाँ से लेफ़्ट लेना पड़ेगा टुवर्ड्स नरसिंहपुर। तो यहाँ से आप लेफ़्ट जाओगे टुवर्ड्स नरसिंहपुर। नरसिंहपुर का जो रास्ता होता है वही है देवझर के लिए। डिस्ट्रिक्ट तो उसका कटक ही है, लेकिन लोग आठागढ़ होके ढेंकानाल होके आते हैं। तो हमारा सत्यजीत भाई आगे चले गए थे। चलो अभी और 35 ऑलमोस्ट 36 किलोमीटर है और जंगल में चलाते टाइम जो ठंडी हवा आती है ना, इवन इफ द सन इज ऑन योर टॉप, तो वो ठंडी हवा आके लग रही है हेलमेट में, जैकेट में, तो वो सबसे अच्छा फीलिंग दे रहा है इस राइड का। टाउन ये है उनका फेमस प्ले ग्राउंड जहाँ पे गाय चर रहे हैं अभी। मेरा भाई को ये ग्राउंड बहुत पसंद है, उसकी जवानी में वो खेलने आता था यहाँ पे। इंडोर क्रिकेट ग्राउंड। दोस्तों बेसिकली सीन ये हुआ कि अभी यहाँ पे देवझर के लिए रास्ता बंद है और जो फिर हमें भुवनेश्वर से जो शॉर्टेस्ट रूट होता है चंपेश्वर और वो वाला रास्ते पे वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो इसलिए हमें अभी जाना पड़ेगा नरसिंहपुर। नरसिंहपुर से फिर हम कटक वाला रास्ता लेंगे, वहाँ से फिर घूम के अंदर आएंगे। जो अंदर अलग से गुप्तगू कर रहे हैं यहाँ पे, गुप्तगू। जैसे 8 मलिक में था ना घाटी चढ़ाई करने से पहले मंदिर, वैसे ये घाटी चढ़ाई करने से पहले मंदिर है। यहाँ पे लोग माथा टेकते हैं और चलते हैं। दिस इज़ द रोड टुवर्ड्स नरसिंहपुर सिटी। ऊपर से पूरा मस्त दिख रहा है, पहाड़ भी देख सकते हो ज़बरदस्त। खचाखच फोटो शूट चल रहा है। धूम भाई।
अभी जो हम लोग अभी खड़े थे, आपने देखा होगा क्लिप में, एक ट्रक वाला घुमा नहीं पा रहा था, बहुत गाली दी जी भर के हम लोगों को, क्योंकि हम लोगों ने गाड़ी ना ऐसे ऐसे पार्क कर किया हुआ था वहाँ पे उस टर्निंग पे, आपने देखा होगा। तो वो ट्रक पूरा क्या करते हैं, ऐसे आके घुमा के लेते हैं, तो गाड़ी की वजह से वो लोग घुमा नहीं पा रहे थे, तो उनको ब्रेक मारना पड़ा, बैक गियर किए, रिवर्स किए, फिर घूमे, जी भर के गाली दिया, निकल गया। हमें थोड़ा दुख हुआ क्योंकि हमने हमारी गलती है, दुख क्या होगा, हमारी गलती है, ठीक है, थोड़ा दुख हुआ, गाली पड़ी और कुछ बोले नहीं। लेकिन उसके बदले में एक बंदा मिला जो हम लोगों को पूछा, तुम्हारा यूट्यूब चैनल है, गोप्रो लगाए हो तो यूट्यूब चैनल है, नाम बता दो, हम लोग सब्सक्राइब करेंगे, टेंशन मतलब करेगा कि नहीं भगवान जानता है वो तो रात को पता चलेगा जब सब्सक्राइबर काउंट बढ़ेगा। तो दिस इज नरसिंहपुर पंचोठक यहाँ से हम लोग लेफ्ट जाएंगे टुवर्ड्स कटक। तो लेफ्ट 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 चलो। यहाँ से हम लोग जाएंगे टुवर्ड्स कटक चंपेश्वर। यहाँ पे सब ना ऐसे सिंहपुर नाम से, जैसे नरसिंहपुर से पहले 2 गांव थे, एक का नाम था बीरसिंहपुर, फिर उसके बाद था रणसिंहपुर, फिर अभी आया नरसिंहपुर। तो यहाँ से है देवझर 14 किलोमीटर। कोल्ड ड्रिंक्स का सो दिस इज़ द रूट, दिस प्लेस इज कॉल्ड चंपेश्वर। आप लोग भुवनेश्वर से आओगे तो उस तरफ से आओगे, नरसिंहपुर से आओगे तो इस तरफ से आओगे। तो अभी तो नरसिंहपुर वाला रास्ता बंद है, तो आई सजेस्ट कि आप लोग भुवनेश्वर से आ रहे हो तो उसी रास्ते आओ, चंपेश्वर से होते हुए बड़ा पत्थर और आई थिंक खुर्दा से कुछ कहीं से रास्ता निकलता है। और हम लोग तो आए घूम के पूरा सापुआ के बाद फिर हिंदोड़ो से फिर नरसिंहपुर घूम के आए पूरा हम लोग, तो सर्कल मार। तो देखते हैं, अभी अंदर चलते हैं, भीड़ भड़ाका हो गया, कुछ बाइक गई हुई है, देखते हैं कैसे है। तो अभी यहाँ पे एक लंच ब्रेक हुआ हमारा, शॉर्ट लंच ब्रेक बिफोर गोइंग टू द देवझर वाटरफॉल। थोड़ा बड़ा लेके आया इधर से पास से गर्मा गर्म, थोड़ा टाटा ग्लूकोज पी लिया, चार्ज अप अभी, क्योंकि जाके वहाँ पे फिर 500 मीटर 400 मीटर कुछ ट्रैक करना पड़ेगा, हम लोग चलना है। तो गाड़ी वाड़ी देखेंगे, अच्छी जगह रखेंगे। भगवान से मांग की थी कि बारिश ना हो, भगवान ने हमारी ख्वाहिश पूरी कर दी और दे दी तेज गर्मी। काला रे सैया काला रे। इतने टाइम बाद एक खूबसूरत नज़ारा देखने को मिला। सामने लंबी पहाड़ और ग्रीनरी से भरपूर। बारिश के टाइम आने का मतलब फ़ायदा यही है, यू विल सी ए लॉट ऑफ ग्रीनरी, मज़ा आ जाए। तो भाई क्यों उल्टा चलाते हो ऐसे पटपटी लगा के, तुम्हें ट्रैफिक पुलिस उठा ले जाएगी, बता रहे हैं हम। 500-600 मीटर लिखा था एक बोर्ड पे, सॉरी 1 किलोमीटर 600 मतलब 1.6 km। नुआ वर्षर गोटे खुशी आओ बुल्लू भाई का मतलब ना सब इधर असर पड़ रहा है, इधर बड़ा खुशी आओ। और हम पहाड़ों के नजदीक आते हुए कोरोना की माँ की टों भीड़ देख रहे हो बहनों भाई, मैं बहुत लेट रहा इसलिए।
तो दोस्तों अपनी गाड़ी यहाँ पे हो गई पार्क, पर बाइक 10 रुपये, और यहाँ से अभी 300 मीटर कुछ ट्रैकिंग है। सर आपने पैसे नहीं दिए सर। सर 10 रुपये बोल के भाग गए सर, पैसा सर। भेंडू भाई ने दिया मेरा पैसा। तो आज तो काफ़ी लोग आए हुए हैं, भीड़ भड़का बहुत है। बस द गुड थिंग इज बारिश नहीं हो रही है, सो मास्क ऑन, ट्रैकिंग शुरू। सो यहाँ से अपनी चढ़ाई शुरू। ये भेनु भाई करांडूंगा की घाटी क्रॉस करते हुए मेजर रंजीत सिंह के तलाश में। सो पानी की आवाज़ अभी सुनाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमें क्रॉस करना पड़ेगा रिवर को, इससे उस पर। ज़्यादा पानी तो है नहीं। लोग मजे लेते हुए आज उजल जगह को कचरा करते हुए। गुड। फाइंड द ऑप्टिमम पाथ। यहाँ पे मेरे को थोड़ा देख के पार होना पड़ा, क्योंकि मैं जूता पहना हूँ, चप्पल नहीं लाया। कुछ लोग चप्पल लेके आए हैं, वेरी टैलेंटेड। सो आई हैव टू फाइंड अ रूट। तुमको फॉलो करिए। जय माता दी। मम्मी देखेगी तो बहुत मारेगी। शी शेड नो वाटर। अब कौन समझा है इसको क्रॉस करे बगैर दिखेगी नहीं। सेल्फी डो। ओहो, जय माता दी। सो द हर्डल इज क्रॉस्ड। जूते मेरे हाथ में, मैं नंगे पाँव चढ़ाई करते हुए। बस कांटे वाटे ना मिले रास्ते में, पत्थर चलेगा। कांटा चुभ गया तो फिर 2-3 घंटा, 2.5 घंटे, 3 घंटे चलाना भी है। बहुत पेन उठा रहे हैं लोग, बस ये देवझर वाटरफॉल देखने के लिए। पानी की आवाज़ और तेज होते हुए ये हमारा आखिरी पड़ाव। आवाज़ सुनाई दे रही है पानी की और लोगों की। ओ भाई साहब, बहुत ही तेज आ रही है पानी। भाई जो पानी आके मुंह में लग रहा है ना, मुझे पता नहीं मेरी आवाज़ आपको आ रही है कि नहीं आ रही है। पानी इतना तेज आ रहा है, मुंह पे आ रहा है सीधे डायरेक्ट पानी।
अभी सीन हुआ ऐसा कि अब अगर मेरा फ़ोन गिर गया पानी में, अगर वो रिकवर होती है, वीडियोस दिखाऊंगा। मैं कुछ पानी का शॉट ले रहा था, मेरा हाथ लग के वो गोरिल्ला पोर्ट से फ़ोन नीचे गिर गया। तो फ़ोन अभी बंद करके मैंने बैग में डाल दिया है। और अभी दुख की बात और है, GoPro का भी चार्ज 3% बचा है, तो जाते टाइम कुछ रिकॉर्ड नहीं होगा। यूजुअली वही रूट लेके, नरसिंहपुर रूट लेके जाएंगे हम लोग। तो वीडियो को करते हैं यहीं पे क्लोज। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू द चैनल। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। आप सबसे विदा चाहता हूँ। बी पॉजिटिव, बी मोटिवेटेड, लेट्स होप फॉर अ बेटर टुमारो। बाय बाय।